बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वेदर लवर्स। सुबह सिंध और पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची और हैदराबाद में मानसून बारिशों के हवाले से ताज़ा तरीन अपडेट पेश खिदमत है। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक भीड़ अरब में मौजूद हवा के कम दबाव के बायस कराची, हैदराबाद समेत सुबह सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में पिछले 2-3 दिनों से कहीं कहीं बारिश का सिलसिला जारी है। आज जुमा शाम रात और हफ्ता यानी आने वाले 24 घंटे कराची, हैदराबाद और इनसे मुल्हिका इलाकों में मानसून की तूफ़ानी और मूसलाधार बारिशों के हवाले से इंतहाई अहम होंगे। बहीर अरब से हवा के कम दबाव के बायस आज जुमा शाम रात और आने वाले 24 घंटों के दौरान कराची, हैदराबाद और इनसे मुल्हिका इलाकों में सबसे ज़्यादा बारिशों का इम्कान है। इस दौरान शदीद और तूफ़ानी बारिशों से कराची, हैदराबाद के इलाकों में अर्बन फ्लडिंग भी हो सकती है। इस दौरान बारिश की कुल मिकदार इन इलाकों में 100 मिलीमीटर की हद भी अबूर कर सकती है। इस हवाले से महकमे मौसमियात ने तमाम मुतल्लिका अदारों को अलर्ट रहने की हदायत भी जारी की हैं। जबकि आने वाले 24 घंटे कराची और हैदराबाद समेत सूबा सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बारिशों के हवाले से आखिरी होंगे। इसके बाद बारिशों के सिलसिले की शिद्दत में कमी आने का इम्कान है।